हाथी और चूहे की मजेदार कहानी। जंगल में एक बड़ा हाथी पेड़ के नीचे मजे से सो रहा था। तभी एक नन्हा चूहा उसकी सूंड पर चढ़कर डांस करने लगा। हाथी अचानक उठकर गुस्से में बोला, अरे छोटे, मेरी सूंड कोई डांस फ्लोर है क्या? चूहा हंसते हुए बोला, हाँ भाई, आप तो इतने बड़े हो, आपको तो डीजे बना देना चाहिए। यह सुनकर हाथी ने जोर से फुकार मारी। चूहा हवा में उछल गया और सीधा जाकर केले के ढेर पर गिरा। चूहा खुश होकर बोला, वाह, फ्री की फ्रूट डिलीवरी, धन्यवाद भैया। यह सुनकर हाथी भी ठहाके मारकर हंसने लगा। आखिर में दोनों मिलकर केले खाने लगे और जंगल में दोस्ती का मजा लेने लगे। सीख, दोस्ती में मजा जरूरी है, साइज नहीं।